हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल सर्कलेट में। तो यहाँ पर दोस्तों बिहार ब्लेट्रॉन का टाइपिंग का रिजल्ट आपका आ चुका है, जो कि यहाँ पर टाइपिंग आपकी हुई थी 18, 19, 20, 21 फरवरी को। यहाँ पे देख सकते हैं आपका यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका ST और यहाँ पे फिजिकली हैंडीकैप और यहाँ पे जनरल कैंडिडेट सबका यहाँ पे कट ऑफ भी डिसाइड कर दिया गया है। देख सकते हैं यहाँ पे आपका क्वालिफाइंग मार्क्स यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे 30 और 35 था, और यहाँ पे 10% वेटेज SC ST और वुमेन कैंडिडेट के लिए 27 और 23, और यहाँ पे 15% 26 और 21। टोटल यहाँ बात करें तो 7311 कैंडिडेट का यहाँ पे रिजल्ट आउट हो चुका है। आप अभी जाके ब्लेट्रॉन का साइट पे नहीं देख पाएंगे, क्योंकि रिजल्ट आने के बाद ये ब्लेट्रॉन का साइट नहीं खुल रहा है। ये दोस्तों PDF मैंने डाउनलोड कर लिया है, इसको आप मैं लिंक दे दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन, वहाँ से आप जाके तो डाउनलोड करके इसका नाम आप देख सकते हैं कि आपका नाम यहाँ पे आया है कि नहीं। टोटल यहाँ देख सकते हैं 7311 कैंडिडेट का यहाँ पे रिजल्ट आउट किया गया है। टोटल यहाँ मार्क्स दिया हुआ है आपका, और यहाँ पे आपका टाइपिंग का भी यहाँ पे दिया हुआ है। तो यहीं पे आप देख सकते हैं अपना मार्क्स। ये बहुत ही बड़ी अपडेट यहाँ पे देनी थी आपको, आपका रिजल्ट आ चुका है।